अगर आप अपनी त्वचा से कीटाणुओं को साफ करके आटे और पानी से भरे बर्तन में डालेंगे तो वे आटे के अंदर मौजूद शक्कर को खाना शुरू कर देंगे और जैसे जैसे वे उसे तोड़ेंगे कार्बन डाइऑक्साइड गैस छोड़ेंगे। कुछ दिनों में गैस के निकलने के साथ ही मिश्रण में बुलबुले उठने लगेंगे। अब इसमें और आटा और पानी डालकर तब तक गूंधें जब तक कि आटा तैयार न हो जाए और जब आप इसे सेंकेंगे तो आपके शरीर के प्राकृतिक खमीर से बना आपका अपना खमीरे युक्त आटा तैयार हो जाएगा। बेटा तेरी माँ मर जाएगी अगर तुमने इस वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो। और हाँ, जाते जाते कमेंट में जय दुर्गा माता लिख देना, ये मेरा श्राप